फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू fabeha अनदर एंड न्यू कुकिंग रेसिपी। तो फ्रेंड्स, आज हमने आप सबके लिए एक बहुत ही यूनिक, टेस्टी, अमेजिंग चाइनीज रेसिपी आज हम बनाएंगे चिकन शाशलिक। तो फ्रेंड्स, इस अमेजिंग टेस्टी रेसिपी को रेडी करने के लिए इधर हमने ले लिया है चिकन 400 ग्राम एंड देन वी ऐड salt according to your taste, 1 teaspoon or according to your taste red chili powder, and then we're going to add in it 1 teaspoon of ginger and garlic like this, and then we're going to add black pepper powder half teaspoon, and then we're going to add garam masala a few pinches of ginger powder. Now आप इसमें चिकन पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, and then if you don't have तो आप इसमें so you can add Chinese salt a few pinches, and now we take chili sauce, soya sauce 2 tablespoons, and now vinegar, and now we have to mix well, and now we are going to add red chili flakes 2 pinches. इधर हमने ले लिया वाटर, बॉईल होने के लिए इधर हमने वाटर रख लिया है, and then हम राइस को बॉईल करेंगे. In the water we are going to add salt according to your taste. वाटर को बॉईल होने शुरू हो चुका है. अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं राइस जिनको हमने भिगो लिया था. आपने भी कर लेना है, देन बॉईल होने के लिए राइस को रख लेना है. Here we take half kg of rice. Guys, here we take a pan for cook the chicken. In the pan we take oil and then we're going to fry the chicken. तो इस तरह से अपने चिकन को फ्राई कर लेना है ऑयल में. So friends, this is a perfect recipe for dinner. So please try this recipe and कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक देना ना भूलना. तो फ्रेंड्स, चिकन को हमने हाफ कुक कर लेना है, हमने इसे फुल कुक अभी नहीं करना. और इधर जो है ना राइस भी बॉईल हो रहे हैं. आप देख सकते हैं कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं. अभी ये भी बॉईल हो जाएंगे. तो फ्रेंड्स, चिकन हाफ कुक हो चुका है और अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं, एंड देन हम आपको बताते हैं अगला स्टेप. तो इधर राइस बॉईल हो चुके हैं, आप देख सकते हैं. इस तरह से हमने स्ट्रेन भी कर लिया है. तो द नेक्स्ट स्टेप में इधर हमने ले लिया है वोक में हमने ले लेना है लेस ऑयल, एंड देन हमने ऑयल में ऐड कर लेने हैं गार्लिक. तो गार्लिक को इस तरह से हमने चॉप कर लेना है. हमने गार्लिक का पेस्ट नहीं बनाना, इस तरह से हम इसमें ऐड कर लेते हैं. गार्लिक हमने ले लिया है 1 tablespoon of garlic, and then we take half teaspoon of ginger. इसे हम प्रॉपर्ली मिक्स कर लेते हैं. इस तरह से जो है ना अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं टोमेटो केचप. ये हमने ले ली है. We take 50 ग्राम of tomato ketchup and mix well. और हम इसमें ऐड कर लेते हैं चिली सॉस according to your taste, and then soya sauce a few pinches. 1 tablespoon. अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं विनेगर. फ्रेंड्स, ये इंग्रेडिएंट्स हमने तो फ्रेंड्स विनेगर एंड सोया सॉस हमने पहले भी यूज किया रेसिपी में, इस वजह से जो है हम इसे नॉर्मली डालेंगे. आपने भी अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट कर लेना है. और हम इसमें ऐड कर लेते हैं सॉल्ट 1 पिंच. इसमें हम ऐड कर लेते हैं रेड चिली पाउडर. हम इसमें ऐड कर लेते हैं कमिन सीड्स पाउडर हाफ टी स्पून, एंड देन वी आर गोइंग टू ऐड इट जिंजर पाउडर हाफ टी स्पून. अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं हाफ टी स्पून ऑफ शुगर, ब्लैक पेपर पाउडर हाफ टी स्पून, एंड नाउ वी आर गोइंग टू मिक्स वेल. इस तरह से हमने इसे प्रॉपर्ली मिक्स कर लेना है. अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं चिकन क्यूब और साथ ही हम इसमें थोड़ा सा वाटर ऐड कर लेते हैं, एंड देन मिक्स वेल. इस तरह से हम इसे प्रॉपर्ली मिक्स कर लेते हैं. इधर हमने ले लिया है कॉर्नफ्लोर 1 टेबलस्पून. कॉर्नफ्लोर में हम ऐड कर लेते हैं लेस वाटर. इस तरह से इसमें प्रॉपर्ली मिक्स करते हैं. और इधर जो है हमारा सॉस रेडी हो रहा है, आप देख सकते हैं. और अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं जो आगे हमने कॉर्नफ्लोर एंड वाटर रेडी किया, और हम इसे प्रॉपर्ली मिक्स कर लेते हैं. तो इस तरह से ये पेस्ट सॉस रेडी हो चुका है. अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं जो चिकन अभी हमने रेडी किया है इस तरह से. और नाउ वी आर गोइंग टू ऐड इन इट. फिर हमने ले लिए हैं डिफरेंट कलर के कैप्सिकम एंड ऑनियन, हम इसमें ऐड कर लेते हैं इस तरह से. नाउ वी आर गोइंग टू मिक्स वेल. तो अब हम इसे प्रॉपर्ली मिक्स कर लेना है. तो अब हम इसे 2 मिनट तक कुक कर लेते हैं, एंड देन आपसे मिलते हैं 2 मिनट्स के बाद. फ्रेंड्स, जो है रेसिपी आज हमने आपके साथ शेयर की है, ये रेसिपी आप कम बजट में 4 से 5 बंदे आराम से खा सकते हैं जितनी हमने आपको क्वांटिटी बताई. रेस्टोरेंट स्टाइल में आप घर में इस रेसिपी का मजा ले सकते हैं, इसे जरूर ट्राई करना. तो फ्रेंड्स, ये रेडी हो चुकी है. अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं और आप सुनते हैं. ओके फ्रेंड्स, अब हम जो अपनी डिलीशियस टेस्टी चाइनीज रेसिपी को डिश आउट कर लेते हैं. इस तरह से हम फर्स्ट जो है राइस को डिश आउट करते हैं लाइक दिस. अब हम डिश आउट कर लेते हैं चिकन शाशलिक. इस तरह से हम इसे प्रॉपर्ली डिश आउट कर लेते हैं और आपसे मिलते हैं टोटल डिश आउट करके. तो इस तरह से जो हमने आप आज की टेस्टी डिलीशियस रेसिपी को डिश आउट कर लिया है. आई होप आपको वीडियो अच्छी लगेगी और इस रेसिपी को आपने ज़रूर ट्राई करना और हमें भी ज़रूर बताना है कि आपकी रेसिपी कैसी बनी. आपने भी इसी तरह से स्टेप बाय स्टेप बनाना है ताकि आपकी भी रेसिपी बने बहुत ही मज़ेदार. अब हम आपको चेक करके दिखाते हैं कि कितना डिलीशियस बना है. सो लेट्स ट्राई. आप देख सकते हैं कैसे सॉस से भरी हुई हमारी रेसिपी आज की बनी है. आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी. वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और हम मिलते हैं ऐसी किसी डिलीशियस टेस्टी क्विक रेसिपी के साथ. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज.